क्या आप भी किचन में कुछ इस तरीके की मैट यूज करते हैं और इससे हो गए हैं बहुत ही ज्यादा परेशान, क्योंकि ये इधर उधर फिसलती रहती है और गिरने का भी डर रहता है। अगर इसमें बाई चांस पानी गिर जाए ना तो ये पूरी मैट भीग जाती है और इसको या तो वॉश करना पड़ता है या फिर इसको धूप में सुखाना पड़ता है। तो अब इस किचन मैट को कर दीजिए बाय बाय, क्योंकि मैं आपके लिए लेके आई हूँ मीशो से ये वाली किचन मैट। आपके किचन को मिलने वाला है एक अलग ही लुक, क्योंकि ये वाले किचन मैट एक तो देखने में तो प्यारी लगती है, प्लस साथ में ये वाटर प्रूफ भी रहने वाली है। इसमें कलर ऑप्शन आपको बहुत सारे मिल जाएंगे, आप अपनी किचन के अकॉर्डिंग कलर मंगवा सकती हैं। और देखिए मैं इसका लाइव टेस्ट देने वाली हूँ इसके ऊपर पानी डाल के, कि आपको पूरा विश्वास हो जाए कि हाँ ये वाटर प्रूफ रहने वाली है। और प्लस ये पता है बहुत ही सस्ती भी है। अगर आपको भी चाहिए तो कैप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, जाइए शॉपिंग कीजिए। फिर मिलते हैं, राधे राधे।